रोड रोलर जगह पे घर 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 ये घर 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 घर। क्या हुआ? तू तो रोलर से उड़ गया होगा। उड़ा तेरा बाप। अरे पब्लिक चिल्ला रही थी और रोड रोलर जाके पेड़ को लगा गचकन, पेड़ खाई में गिरा भचकन, फिर रोड रोलर जाके किनारे पे लटका। ये किनारे पे ये ऐसा बैलेंस, ये बैलेंस सब पब्लिक देख रही थी।